एक किसान के पास एक मुर्गा था जो हर सुबह जोर से बांग देता था। एक दिन किसान ने सोचा, अब तो मोबाइल है, अलार्म लगा लूंगा, मुर्गे की क्या जरूरत। अगले दिन उसने मुर्गे को छुट्टी दे दी। मुर्गा खुशी खुशी खेतों में घूमने लगा। लेकिन मोबाइल की बैटरी खत्म हो गई और किसान देर तक सोता रह गया। खेत में पानी देना, गाय को चारा देना, सब लेट हो गया। मुगी मुस्कुराकर बोली, अब पता चला मेरी बांग की अहमियत। किसान ने झेंपते हुए मुर्गे को वापस काम पर रख लिया और अलार्म को साइलेंट कर दिया।